एक छोटे से गांव में आदित्य नाम का एक युवा लड़का रहता था। बचपन से ही उसका सपना था अपना एक घोड़ा हो, जिसके साथ वह खेतों, जंगलों और पहाड़ों से होकर दौड़ सके। लेकिन घर की हालत कमजोर थी, इसलिए सपना बस सपना ही रहा। तब तक जब तक एक दिन गांव की मंडी में उसे एक घायल, दुबला पतला, सफेद घोड़ा नहीं मिला। घोड़ा थका हुआ था, उसकी आंखों में दर्द भी था और भरोसा भी। आदित्य उसे देखता ही रह गया। मंडी वाले ने कहा, "ये बेकार है, कोई इसे नहीं खरीदेगा।" आदित्य ने अपनी छोटी सी बचत निकालकर उस घोड़े को खरीद लिया। नाम रखा बादल, क्योंकि वो सफेद था और उतना ही शांत भी। धीरे धीरे भरोसा बना। आदित्य ने बादल की देखभाल ऐसे की जैसे किसी दोस्त की। कभी घाव साफ करता, कभी खाना खिलाता, कभी देर तक उससे बातें करता। बादल शुरू में डरा हुआ रहता था, लेकिन आदित्य की आवाज सुनते ही धीरे धीरे पास आने लगा। एक दिन बादल ने पहली बार अपनी नाक से आदित्य के कंधे को छुआ। वो उसका थैंक यू था। पहली दौड़ कुछ महीनों बाद बादल बिल्कुल ठीक हो गया, मजबूत, खूबसूरत और तेज। आदित्य उसे पहली बार खुले मैदान में लेकर बादल उछलकर दौड़ पड़ा, हवा जैसे उसके कदमों के नीचे झुक रही हो। आदित्य उसकी पीठ पर बैठा हंस रहा था, जैसे उसके सारे सपने पूरे हो गए। कठिन समय। एक दिन गांव में खबर फैली कि पास के जंगल में एक जंगली भेड़िया घूम रहा है। उसी शाम गांव की एक छोटी बच्ची गलती से जंगल की ओर निकल गई। सब घबरा गए। आदित्य तुरंत बादल पर चढ़ा। रात अंधेरी थी, रास्ता मुश्किल, पर बादल बिजली की तरह दौड़ा। वहीं एक पेड़ के पास बच्ची रो रही थी। भेड़िया धीरे धीरे पास आ रहा था। आदित्य चिल्लाया, "बादल!" बादल भेड़िए के सामने खड़ा हो गया। बच्ची को बचा लिया गया। गांव वालों ने पहली बार महसूस किया, घोड़ा बस जानवर नहीं होता, वो वफादारी की आंखें होता है, अटूट दोस्ती। उस रात के बाद गांव में हर कोई बादल और आदित्य की जोड़ी की मिसाल देता। दोनों सुबह की धूप में, बारिश की सड़कों पर, खेतों के रास्तों में हमेशा साथ दिखाई देते। एक दिन आदित्य ने उसके गले पर हाथ रखा और कहा, "तुम सिर्फ घोड़ा नहीं हो, मेरे सपनों का पंख हो।" बादल उसकी हथेली से मुंह रगड़कर बोला, "और तुम मेरा भरोसा।" सालों बाद भी जब लोग पूछते, "इतनी तेजी कहां से आती है?" आदित्य हंसकर कहता, "तेजी नहीं, प्यार दौड़ता है।" और बादल, वो अब भी खेतों में हवा की तरह दौड़ता था, आदित्य के साथ।